आज बनाते हैं हेल्दी राइस पेपर पनीर सोया मोमो। सबसे पहले अनियन, कैरेट, शिमला मिर्च, गार्लिक और जिंजर को चॉपर में चॉप करके बाउल में डाल लो। अब सोयाबीन और पनीर को भी चॉप करके इसमें भी मिक्स कर दो। अब पैन में थोड़ा सा ऑयल गरम करो। अब सारे फ्रेश वेजिटेबल, सोया और पनीर डालकर हल्के हाथ से कुक करो। अब ऐड करो सॉल्ट, ब्लैक पेपर और सोया सॉस। सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लो। अब राइस पेपर को थोड़ी देर पानी में डिप करो। सॉफ्ट होते ही बाहर निकाल लो। फिलिंग डालो और अच्छे से रैप कर लो। पैन में ऊपर से थोड़ा ऑयल स्प्रे करो और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लो। बस हेल्दी, टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर राइस पेपर पनीर सोया मोमो रेडी है। ट्राई जरूर करना।